आप इतना जहीन है ना, इतना फतीन है, तो क्रिटिसिज्म करते वक्त आप पहाड़ जितना क्रिटिसिज्म करके, मेरी तो एनर्जी बूस्ट होती है, सिंपल बता रहा हूँ। तो जब कोई प्रेडिक्शन हिट हो जाती है तो आपके कमेंट्स वगैरह खामोश। अब आप लोग पता है क्या कहेंगे, पैसा तो कंजरी के पास भी बहुत है, नाचने वाले के पास भी बहुत है, तो फलां के पास भी बहुत है, पैसा क्या है जी, सब कुछ पैसा नहीं है, पैसा हाथ की मैल है, हाथ की मैल है तो दिखाओ। الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب ادخلني مدخل صدق واخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا صدق الله العظيم جی السلام علیکم کیا حال ہے میری یوٹیوب فیملی طبیعت سے ٹھیک ہے موڈ مزاج کام روٹین دوست احباب سارا کچھ فٹ فاٹ ہے اللہ پاک آپ کو صحت دے اچھا آج میں نے تھوڑا سا آپ کے ساتھ انٹرنیشنل مارکیٹ کے حوالے سے جو ایف او ایم سی کی میٹنگ ہوئی ہے اور پاول کی سپیچ ہے اس حوالے سے ڈسکشن کرنی تھی اور اینڈ میں میں نے آپ کے ساتھ ایک امپورٹنٹ میسج پاول کی سپیچ میں اس نے پتہ ہے کیا زیادہ ایمفسائز کس چیز کے اوپر کی ہے اس نے زیادہ ایمفسائز کیا ہے کہ آپ کی جو انفلیشن ہے اس کو ہم لے کر آ رہے ہیں 2% کی طرف اور ریٹ کٹ کے حوالے سے اس نے اس کو سٹیبل رکھا ہے یہ آپ کے سامنے سارا سینیریو آج تو دن گزر چکا کافی سارے گروپس سے ادھر ادھر سے آپ تک انفارمیشن پہنچ چکی ہوگی اب بات ہے آگے ہے این ایف پی کو کلیم کیا تھا امریکہ نے پہلے کہ ہماری 2000 کے قریب ہماری سوری 2 لاکھ کے قریب ہماری جو ٹارگٹ تھی وہ یہی تھی کہ بھائی ہم نے امپلائمنٹ کو بڑھانا ہے اور جو ہمارے لوگ بے روزگار ہو چکے تھے ان کو دوبارہ ہم نے اسی ٹریک کے اوپر لے کر آنا ہے تو ان کا کلیم یہ ہے کہ مارچ کے منتھ میں ہم 3 لاکھ پلس لے کر گئے ہیں اور اپریل والا ڈیٹا جو کہ مئی میں آئے گا ابھی تو اس میں ان کا جو ٹارگٹ تھا ایکسپیکٹیشن اس سے زیادہ ہے اس حوالے سے گولڈ کے اوپر جو امپیکٹ پڑ سکتا ہے تھوڑا سا بیرش ہو سکتا ہے کا ورڈ یہاں پہ لگ سکتا ہے کنفرمیشن پھر بھی نہیں ہے اچھا جو ایک چیز کی کنفرمیشن ہے وہ یہ ہے کہ این ایف پی کی وجہ سے گولڈ نیچے اور رات والی سپیچ کا جو امپیکٹ ہے اس کے اندر ٹو دی پوائنٹ آپ کو بات بتاؤں ایف ای ڈی ایسے بھیگی بلی کی طرح سائڈ لائن ہوا کھڑا ہے کوئی اسٹیپ لینا وہ نہیں چاہ رہا ایف او ایم سی میں آپ نے دیکھا پاول کی باڈی لینگویج کو ٹھیک ہے اور اس سپیچ سے زیادہ تو انٹرسٹنگ چیز تھی نا وہ تھے وہ کوسچن آنسر سیشن جو سامنے بیٹھے والے جو تھے لوگ انہوں نے جو اس سے پوچھے ہیں تو اس میں بیسیکلی اس کا ایمفسائز اسی چیز کے اوپر تھا کہ انفلیشن کو جو ہمیں ہر صورت 2% پر لے کے آنا ہے بھائی جان الیکشن ایئر سٹنٹ بازی نتھنگ ایلس گولڈ آپ کا بولش ہے فار دا ٹائم بینگ جو آپ کو پریشر نظر آ رہا ہے یہاں سے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے اور سیل کے اندر تو آپ آلموسٹ نہیں جائیں گے ٹھیک ہے اور میں آپ کے ساتھ جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ ڈسکس کرنا چاہتا ہوں دیکھیں جی جب آپ لوگ ایک بندے سے صلاح لیتے ہیں دوسرے سے تیسرے سے چوتھے سے آپ کا اپنا مائنڈ سیٹ ہوتا ہے تو پھر ڈیسیژن کرنے میں آپ کو بہت زیادہ پرابلم ہو جاتی ہے فری ایڈوائس دینے والے تو یہاں سے بھائی جان وہ ریڈ دروازے تک کی لمبی لائن ادھر سے سجے وہاں تک کھبے یہ تو فری ایڈوائس والوں کی لینے لگ جاتے ہیں میں آپ کو ایک چیز سمجھانا چاہتا ہوں اور آپ اس چیز کو پلے باندھ لیں آج کیا آپ کو صحیح ایڈوائس اور پراپر ایڈوائس ہمیشہ وہ شخص دے سکتا ہے کون
जिसका इंटरेस्ट आपके इंटरेस्ट के साथ अटैच हो। मैंने आपसे बहुत गहरी बात की है धीमे लहजे के अंदर। मैंने लास्ट टाइम आपको एंट्री दी है, लास्ट टाइम मैंने आपको एंट्री दी है तो लोगों ने कहा है इधर कमेंट में, वो जो आंधी आती है ना जिस तरह से हल्के शापर उड़ने लग जाते हैं जिसकी प्रेडिक्शन सही हो जाती है, तो वो पता है इस तरह के जो लोग होते हैं ना, छोड़ो यार इनको, मैं जो आपसे बात करने लगा था यहाँ पे यूट्यूब के ऊपर, जब किसी चीज़ की प्रेडिक्शन दी जाती है तो लोगों की क्रिटिसिज्म भी आती है, लोगों की अप्रिसिएशन भी आती है, लेकिन जो क्रिटिसिज्म करने वाले हैं ना ऐसे लोग मेरी ऑक्सीजन है। बराए मेहरबानी आपकी इस क्रिटिसिज्म की वजह से मैं ज़्यादा फोकस्ड होता हूँ। मैं आपको वेरी क्लियर कर रहा हूँ एक बात, ये वीडियो ना बनाने की कुछ और वजूहात हैं, कुछ टाइम की ऐसी मिसमैनेजमेंट हुई है, कुछ नेट के प्रॉब्लम्स हैं, कुछ चीज़ें हैं। बहरहाल YouTube पे अपलोडिंग के लिए जितना हमें वक्त दरकार होता है वो वक्त बढ़ता ही चला जाता है। आधे घंटे एक घंटे का काम है, वो 24 घंटे गुजराते हैं, वीडियो अपलोड नहीं होती। लास्ट मैंने कल एक वीडियो बनाई थी, वो अभी तक अपलोड ही नहीं हुई, उसके अंदर एरर आ गए, दोबारा मैंने उसको अपलोड करने की कोशिश की, फिर एरर, वो कल वाली वीडियो आपकी छूट गई है। अगर आप वो कल वाली वीडियो देख लेते तो फिर आपको एतराज़ उसके अंदर ढूंढना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता, जो कि मेरे लिए तकलीफ़ का बायस है। जितने लोग यहाँ पे कहते हैं ना कि होती तो हर एक की अपनी ऐसे तुक्का होता है, बेशक तुक्का होता है, मैंने आपको कभी कहा है कि जो मैंने आपको बात की है ये मैं हरफ आखिर या कोई लोहे महफूज में लिखी हुई तहरीर आपके सामने रख रहा हूँ, मुझे बताएं कभी मैंने क्लेम किया हो इस तरह से? इस तरह से नहीं है, जिस तरह से है वो मैं आपको बता रहा हूँ। आज के बाद हम अपने इस चैनल के ऊपर किसी किस्म की कोई मूव नहीं देंगे। एनालिसिस की हद तक एनालिसिस दिया, साइडलाइन, उसकी वजह क्या वजह हो सकती है? थोड़ी सी इज्जत और थोड़ा सा हौसला अफजाई पाने के चक्कर में आप लोगों के साथ कोई भी कार्ड्स शेयर नहीं किए जाएंगे। जिन लोगों ने फी पे की हुई ग्रुप के अंदर बैठे हैं वो हराम देने भाईजान, मुझे बताएं। आपको आप फिर कहते हैं जी चुगताई बाबा अगर आप लालची हो रहे हैं तो ये हो रहे हैं, भाईजान ये सब डायलाग बाजी है। आप गोल्ड का काम करते हैं, आपको फाइनेंशियल एडवाइस दी जाती है प्रॉपर, पैसे के पीछे हमारे मुल्क का 98% लोग बिल्कुल पैसे के साथ पैसे के पीछे काम कर रहे हैं। इस बात पे भी ज़बरदस्त क्रिटिसिज्म आएगा जो मेरे लिए ऑक्सीजन है, मैं आपको सही बता रहा हूँ। जब तक मेरा इंटरेस्ट और आपका इंटरेस्ट सेम नहीं होगा आपको मूव नहीं दी जाएगी, सिंपल है बात, एंडेड है। और वो वक्त गुजर गया जब मैंने आपको यूट्यूब कम्युनिटी के लिए मेंबरशिप फी के लिए 7 days का टाइम दिया था, वो ख़त्म। यहाँ पे एनालिसिस पेश होगा, आप उसमें से मूव खुद ढूंढेंगे। आप इतना ज़हीन है ना, इतना फतीन है, तो क्रिटिसिज्म करते वक्त आप पहाड़ जितना क्रिटिसिज्म करके, मेरी तो एनर्जी बूस्ट होती है, सिंपल बता रहा हूँ। तो जब कोई प्रेडिक्शन हिट हो जाती है तो आपके कमेंट्स वगैरह खामोश। अब आप लोग पता है क्या कहेंगे, पैसा तो कंजरी के पास भी बहुत है, नाचने वाले के पास भी बहुत है, तो फलां के पास भी बहुत है, पैसा क्या है जी? सब कुछ पैसा नहीं है, पैसा हाथ की मैल है। हाथ की मैल है तो दिखाओ, दिखाओ ना, डायलॉग बाजी पे जोर है। गिव एंड टेक स्ट्रक्चर के बाद कुछ भी नहीं है यहाँ पे। ये गोल्ड की फील्ड, इसके अंदर आपको एक से एक वीआईपी एनालिस्ट मिलेगा, आपको जहाँ से अच्छी मूव मिले आप उठाएं। मैं अपनी मूव आज के बाद आप लोगों के साथ बिल्कुल भी शेयर नहीं करूँगा। जिन लोगों ने ट्रस्ट किया है, जिन लोगों ने फीस पे की है, दबे लफ्ज़ों में मुझे एहसास होता है कि वो यही चीज़ डिमांड करते हैं, सर जी हम तो आपको फ़ीस पे करते हैं और आप वही कंटेंट YouTube के ऊपर देते हैं तो हम फिर YouTube के ऊपर ही चले जाएं। भाई आप कहते हैं जी
पैसा कुछ नहीं है, बिल्कुल जी पैसा सब कुछ है, पैसे के बगैर कुछ भी नहीं है, ये दुनिया है, इसकी सर्वाइवल बिल्कुल पैसे के साथ है। अब आप इस चीज़ को बिल्कुल नेगेटिव रंग दें क्योंकि आपके लिए ये नेगेटिव है, ठीक है, मेरे लिए पॉजिटिव है, समझ आ रही है? मेरे लिए क्यों नहीं पॉजिटिव? मैं आपकी दी हुई फीस के साथ लॉट्स खरीदता हूँ और बंगले भी, और ख़रीदूँगा, ये मेरा राइट है, मेरा अपना काम है जी। आपने अगर फिनेंशियल एडवाइस लेनी होगी तो आपको मेरी कोई ना कोई मेंबरशिप अटेन करनी होगी, कोई ना कोई में यूट्यूब वाली, ख़त्म, सिंपल है ना। और चलो मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक अपना अपने अहले खाना का और इस चैनल का बहुत सारा ख्याल रखें। अब यहाँ पे छाना लगेगा, सही माने छाना लगेगा, मैं आपको सही बता रहा हूँ, ये वीडियो मैंने ऐसे नहीं बनाई, बहुत सोच समझ कर बनाई है। जो बंदा आपको फीस नहीं पे कर सकता, अच्छा, या जो फीस पे करने के लिए व्हाट्सएप के ऊपर आता है और पूछता है फीस स्ट्रक्चर क्या, कहता है सर जी इसके अंदर थोड़ी सी लेस कर दें, इसके अंदर थोड़ी सी कंसेशन कर दें, पता है मैं आपको एडवांस बता दूं कितने को लेस मैं कर सकता हूं, 2-3 हज़ार की लेस कर दूंगा। एक मिनट सुनो, ये 2-3 हज़ार की लेस कराने के पीछे आप तो भाईजान केला खरीदने जाओ, उसको उठा के देखते हो गला हुआ है या नहीं है। आप एक फाइनेंशियल एडवाइज़र रख रहे हैं जो आपके फंड के साथ खेलता है, फंड आपका होता है, ये ऑनलाइन ट्रेडिंग नहीं है, अकाउंट पासवर्ड बताओ इधर से मैं उस फंड को डबल चा प्रोग्राम, नॉट एट ऑल, और मैं इस चीज़ की गारंटी भी नहीं करता मेरे साथ जुड़ेंगे तो आपको इंशाल्लाह प्रॉफिट ही होगा। जब क्लेम ही किसी चीज़ का नहीं है तो फिर फीस किस चीज़ की आपको पे करें भाई, हमारी मूव्स के साथ मूव लेने की फीस भाई जान, असी जेड़ी चीज़ भी हूँ कबो चिट्टे हो गए हैं यूट्यूब वाले वास्ते, यकीन मानो, यकीन मानो। जो अपनी मूव्स का मशवरा मुझसे लेगा मैं उसकी मशवरा फीस चार्ज करूँगा, और उसके लिए आपको मेरी क्रेडिबिलिटी देखनी है, देखें नहीं देखनी ना देखें, मेरे अंदर आपको मुखलसपन नज़र आता है, आपको देखें, आपको मुखलसपन नज़र नहीं आता अब बिल्कुल ना देखें, समझ आ रही है? आपने सब्सक्राइब किया हुआ है आपकी मेहरबानी, आप उसको अनसब्सक्राइब कर दें आपकी मेहरबानी। मैं आपको बड़े खुले अल्फाज में कह रहा हूँ, मैं अपनी मूव्स आज के बाद YouTube के ऊपर शेयर नहीं करूँगा, ओनली इन ग्रुप्स। YouTube के ऊपर आके जनरल बातें, डिस्कशन, डिबेट हो सकती हैं, कोई इवेंट होता है, कोई जर्नल डिस्कशन होती है, मूव्स नहीं। मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक अपना अपने अहले खाना का और इस चैनल का बहुत सारा ख्याल रखें जी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।